क्लास में एंटर तो सभी होते हैं, लेकिन एंट्री ऐसी होनी चाहिए कि सब घूम कर देखें। आज सीखो क्लास में ऑरा कैसे बनाएं। रूल नंबर 1, झुक कर या दरे दरे मत बैठो। शोल्डर बैक, चिन अप। तेरा पोस्चर ही तेरी पहली पावर है। रूल नंबर 2, क्लास का जोकर नहीं किंग बनना है। कम बोलो, धीरे बोलो, और जब बोलो तो सब सुनने पर मजबूर हो जाए। आई कांटेक्ट मैंडेटरी है। रूल नंबर 3, सिर्फ पीछे बैठकर छुपना नहीं है। जब बात काम की हो तो सबसे पहले आगे आओ। याद रख, ऑरा बनता है कॉन्फिडेंस से, दिखावे से नहीं। गो रूल योर क्लास।